इसके लिए पहले से ही मौसम विभाग के द्वारा सूचना मिल चुकी थी, तो सारे समितियों को अलर्ट कर दिया गया था कि बारिश आने वाली है और इसके लिए वो समुचित व्यवस्था करें। सारे स्टेक को त्रिपाल से, तालपत्री से ढक के रखें और पानी निकासी के लिए नालियाँ वगैरह बनवा कर रखें। स्टेकिंग बनाने में उपार्जन केंद्रों में क्या है, हर साल कभी कभी नए हमाल भी आ जाते हैं, तो उनके द्वारा जो स्टेकिंग बनाने का काम है वो थोड़ा सा कमज़ोर रहता है, तो उसको सुधार करने के लिए सारे लोगों को समझाइश दिया गया है और अब उस टाइप की प्रॉब्लम नहीं है, अच्छे स्टेक बन रहे हैं सभी जगह। हमारे यहाँ महासमुंद ज़िले में टोटल 152 उपार्जन केंद्र है। 152 उपार्जन केंद्र में अभी तक की खरीदी 47,72,000 क्विंटल धान की हो चुकी है। इस बार शुरुआत से ही जो उठाव किए हैं उसके हिसाब से 21 लाख क्विंटल धान का उठाव अभी तक हुआ है। और रहा सवाल बारिश में, थोड़ा बहुत परेशानी तो होती है। बारिश होने के कारण फड़ गीला हो जाता है, जहाँ स्टिक लगाना है वो गीला हो जाता है, गाड़ियाँ फंस जाती करके उठाव में थोड़ा सा प्रभाव पड़ता है इससे। बाकी जैसे ही धूप निकलता है इसको अपन फिर से स्पीड बढ़ा के और वो पूरा कर लेते हैं। हमारे ज़िले में उठाव का प्रतिशत लगभग 42% के आसपास पहुंच गया है, ये जो हम धान को उठाव कर लिए हैं। और सभी सोसाइटियों से लगभग उठाव शुरू हो गया है। कुछ जगहों पे डीओ जैसे कटता है दूरी के हिसाब से, कुछ जगहों पे ज़्यादा धान उठाव हुआ है, 50%, 60% भी हो गया है, तो कुछ जगहों पे भी 10-12% भी हुआ है। तो हमारा प्राथमिकता यही है कि कहीं पे खरीदी प्रभावित ना हो और उसके कारण धान की खरीदी ना रुके, इसलिए उस जगहों पे हम फोकस कर रहे हैं।